नमस्कार दोस्तों, आपका WTP में स्वागत है। मैं आपके साथ आपका फ्रेंड राजेंद्र। आज आपको एक नए बिजनेस आइडिया के बारे में आपको बताने जा रहा हूँ। उम्मीद है कि ये वीडियो देख के आपको अपनी ज़िंदगी बदल जाएगी। आज मैं आपको बताना चाह रहा हूँ मुर्गी पालन के बारे में। मुर्गी पालन कैसे होता है, क्या इसके बेनिफिट्स होते हैं, क्या इसके इंफ्रास्ट्रक्चर होते हैं, क्या इसके इन्वेस्टमेंट होते हैं, मार्केट कैसा है, गवर्नमेंट से अपन इसको कैसे अनुदान ले सकते हैं, क्या क्या गवर्नमेंट इसके अंदर सहायताएं दे रही है, सारी चीज़ें आपको आज हम अपने मुर्गी पालन के बारे में बताएंगे। साथ में जानकारी देने के लिए हमारे साथ में है फार्मर पप्पू जी। तो पप्पू जी से करके अपन बात करेंगे कि ये मुर्गी पालन एक्चुअल में है क्या। पप्पू जी नमस्कार। पप्पू जी नमस्कार। आज आप हमें बताइए मुर्गी पालन के बारे में कि मुर्गी पालन कैसे किया जाता है और क्या है। देखो इसलिए किसान जो है, किसानी के साथ में जो पोल्ट्री है ना, कोई बहुत अच्छा बिजनेस है। इसमें है ना, जो अपन अपनी खेती बाड़ी के साथ में है ना, जो पोल्ट्री भी चालू कर सकते हैं। पोल्ट्री के लिए अपने को ये शेड बनाना होता है, तो इसमें है ना, जो अपने खेत में इसको लगा सकते हैं। ठीक है, तो इसके लिए है ना, जो अपने को इसमें तो ज़्यादा काफ़ी इन्वेस्ट भी नहीं करना होता है। खाली यही 4-5 लाख रुपए में तकरीबन 5,000 बच्चों का सेट तैयार हो जाता है। 4-5 लाख रुपए में 4-5 हज़ार बच्चों का सेट स्टार्ट हो जाता है। इसके अंदर आपको बताएंगे इसके अंदर मतलब अपने को एरिया कितना चाहिए होगा, जगह कितनी इसमें जैसे अपन अगर 5,000 का बनाते हैं, ठीक है, तो 5,000 के लिए अपने को चाहिए 200 × 30 इसकी लंबाई चौड़ाई। ठीक है, 200 × 30 स्क्वायर फीट। ठीक है, इसके बाद में है ना, जो इसकी जो लंबाई चौड़ाई है, उस हिसाब से अपने को अगर 5,000 बच्चे मिलते हैं, ठीक है, तो 5,000 बच्चों में अपने को है ना, जो इसमें तकरीबन जैसे मान लो 80,000 90,000 के ऊपर तो इसमें मिल जाता है, बेनिफिट प्रॉफिट मिलता है। तो इसमें 30 रुपये मतलब फीड पड़ता है। अपना फीड जो है इसको बोलते हैं चारा, ये तो 30 रुपये किलो तो अपना फीड पड़ेगा। और इनका जो दाना है, और 32 रुपये ये चिक्स पड़ता है। चिक्स का मतलब ये जो बच्चा है, ये 32 रुपये पड़ता है। और इसमें मेडिसिन तो है ना, जो अपने को मार्केट में कहीं भी मिल जाती है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं। अगर बीमारी होती है तो ठीक है, नहीं तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। और ये एक बहुत ही अच्छा काम है किसान के लिए। अच्छा, स्टार्टिंग में अपने को सबसे पहले इसको स्टार्ट करने के लिए क्या करना होता है, कैसे हम इसको शुरुआत कर सकते हैं? देखो, इसमें ये जो पोल्ट्री है ना, एक बहुत जिम्मेदारी का काम है। शुरू के अंदर जैसे अपने सेट तैयार कर दिया, इसकी तो विशेष साफ सफाई करना अनिवार्य है। और जैसे हमने अभी ये कर रखा है आपके सामने, ये हमारे आज भी रात को जैसे बचाए हैं, तो हमने इसमें पेपर बिछाए हैं, एक गोल जो है जाली लगा करके ये बनाया है। ठीक है, इसमें गुड़ पानी लगाया है, बच्चे उतारे हैं। अभी जो कीड़े डाल रखा है, जो आपको दिख रहा है, इसमें जो दाना डाल रखा है, ये इसे डालना होता है। ठीक है, अब इससे 3 दिन बाद में पेपर हट जाएंगे। इसके बाद में ना, जो अपन ये बर्तन जो है, इधर वाले जो आप देख सकते हैं, इधर वाले जो डाल लगे हुए हैं, ये इसमें रखे जाएंगे। ठीक है, ये रखने के बाद मैंने इनको मतलब टाइम टू टाइम साफ सफाई करते रहो। तकरीबन 35-36 दिन में ये तकरीबन 2200 ग्राम का वेट हो जाता है इसका। एक बच्चा को पूरा मैच्योर होने के अंदर 35-36 दिन के अंदर का वेट एक बच्चे का कितना होगा? बच्चे का तकरीबन 2 किलो से 2200 ग्राम वजन हो जाता है। 2 किलो से 2200 ग्राम 36 दिन के अंदर एक बच्चा हो जाता है। एक बच्चे का टोटल खर्चा लगभग अगर अपन देखें तो 25 से 36 दिन के अंदर एक बच्चे का कितना खर्चा? प्रोडक्शन कॉस्ट पड़ती है टोटल 65 रुपये। एक बच्चे का टोटल प्रोडक्शन कॉस्ट 65 रुपये पर केजी। ठीक है, तो ये अपना 2 kg का हो गया लगभग 100 रुपये। ठीक है, इसके साथ में ये मार्केट में जैसे है ना, अगर उतार चढ़ाव रहता है, जैसे अभी मंडियाँ चल रही है, 90 चल रही है, 95 है। ठीक है, अगर कम से कम अगर 60-65 की रहती है ना, ठीक है, तो वो तो एक बराबर सा होता है। लेकिन 70 से अगर ऊपर चलती है तो इसमें आराम से है ना, जो अपन लाख रुपये कमा सकते हैं। ठीक है, जैसे आपने 5,000 का आपका ये फॉर्म आप बता रहे हैं, 5,000 का आपने ये फॉर्म डाल रखा है यहाँ पे, तो उसके अंदर 5,000 के अंदर मतलब एक महीने के अंदर आप 36-37 दिन में 36-37 दिन का एक बैच तैयार होता है। तो 36-37 दिन में आप लाख रुपए तक इजी वे में कमा सकते हैं। ठीक है, इसके अंदर कोई एक्स्ट्रा खर्चा है दवाइयों का, मेडिसिन का, या वो डॉक्टर का ऐसा है? अगर इसमें कुछ बीमारियां होती हैं तो कई बार क्या होता है कि अगर फार्मर जागरूक हो और उसको थोड़ी नॉलेज हो, तो तुरंत उसमें पकड़ कर लेता है कि अपने चिक्स में क्या बीमारी है, तो अपन उसको मार्केट मेडिकल से है ना, तो उसको दौड़ दिला सकते हैं, लगा सकते हैं। उसमें कोई दिक्कत नहीं होती है, वो तुरंत काबू हो जाती है और इतना कॉस्टली भी नहीं होती है। ठीक है, इसका रॉ मटेरियल आपने बता दिया कि इसके अंदर ज़्यादा खर्चा नहीं आता। मतलब आपका सेट तैयार होने के अंदर मुश्किल से 5,000 का आपने सेट तैयार किया है, तो उसमें 4 से 5 लाख रुपए का आपका खर्चा इसके अंदर आया। और इसका चिक्स की क्या रेट होती है, मतलब एक चिक्स कितने रुपए में पड़ता है? तो ऐसे होता है कि एक डिमांड के ऊपर होता है। जैसे चिक्स अपने को 15 रुपये में मिल जाता है, और अलग अलग टाइम से अलग अलग चिक्स मिलते हैं। तो अभी कुछ समय पहले जो आ रहा था वो 32 रुपये चिक्स आ रहा था। 32 रुपये चिक्स आ रहा था। गर्मियों में चिक्स अपने को कहाँ से मिल सकते हैं, कहाँ पर मार्केट में इनको ढूंढेंगे? इसको अपने यहाँ हेचरी होती है, जैसे हरियाणा है, अपने यहाँ बगल में भी तो है ना, जैसे हिंगोनिया के पास में घासें खरीदती है। ठीक है, जयपुर डिस्ट्रिक्ट में चिक्स है ना, जो आप कहीं से भी ले सकते हैं। आप कहीं भी ले लो, जिसकी हेचरियाँ होती हैं। ठीक है, जैसे सिमरन से हैं, स्वीटा से हैं, और अपन जैसे लोकल हैं इधर ये हिंगोनिया के पास में जो घासें है ना, ये इसका जयपुर डिस्ट्रिक्ट में, तो आप वहाँ से भी इसको परचेज कर सकते हैं। ठीक है, इसके अंदर कोई मशीनरी वगैरह किसी तरह की यूज करने को लेनी पड़ती है? कोई मशीन नहीं होती, खाली जो बच्चा आया और थोड़ा इसका मैनेजमेंट ठीक करना लगता है। जैसे मान लो कि ठंडी हवाएं चल रही है, या कुछ ठंडा है या गर्मी है, तो गर्मी को गर्मी के हिसाब से मेंटेन करते हैं, और सर्दी को सर्दी के हिसाब से मेंटेन करते हैं।
कोई पर्टिकुलर मौसम होता होगा बापू जिसके अंदर, जिस मौसम के अंदर इनका मतलब प्रोडक्शन ज्यादा होता हो या कम होता होगा? गर्मियों में होता है, गर्मी और सर्दी का अलग अलग होता है। जैसे गर्मियों में ये होता है कि अपन ने शेड में 5000 बच्चे डाल दिए, तो इतना टेम्परेचर और अंदर का टेम्परेचर बच्चा क्या है कि मतलब उसको मतलब अफोर्ड नहीं कर पाता है कि टेम्परेचर को, ठीक है। तो वो बच्चा क्या है थोड़ा कमजोर रहेगा और माल तैयार नहीं होगा फार्म में इतना, जितना सर्दियों में होता है ना उतना बढ़िया गर्मियों में नहीं हो पाता है। तो ये गर्मियों में क्या होता है कि ये है ना, तो इसका मंडी भाव ज़्यादा रहता है। वो क्यों होता है कि अपने जैसे अपने 5000 बच्चे डालें, तो 5000 बच्चे सर्दियों में तो अपने 2200 ग्राम वजन दे रहे हैं और गर्मियों में 1700-1800 दे रहे हैं। तो जैसे माल कम तैयार होगा तो उसकी डिमांड ज़्यादा होगी, सर्दियों में प्रोडक्शन ज़्यादा होगा और प्रॉफिट भी ज़्यादा होगा बजाय गर्मियों के। बारिश का कोई फर्क नहीं पड़ता? तो बारिश में पड़ता है। बारिश के अंदर है ना जो बहुत मतलब अच्छा होता है कि मौसम ठंडा रहता है और ना गर्मी होती है ना सर्दी होती है, बिल्कुल सामान्य मौसम रहता है। ठीक है। तो उसमें जो भी बच्चा फीड वगैरह जो खाता है, ये दाना, तो उसका वो पूरा मतलब आ जाता है, उसका यूज जो भी है। ठीक है, वेस्टेज नहीं जाता। ठीक है। अब हम पूछेंगे इसके मतलब सेल कहाँ कर सकते हैं हम इसको, सेल मार्केट आप कैसे इसको मिलेगा? राजस्थान कहीं भी कर सकते हो। जैसे कोई मंडी होती है इनकी या किसी कंपनी के अंदर देते हैं या फिर लोकल रिटेल में इसकी मंडी भी होती है। जैसे अपने देखो राजस्थान जो है वहाँ मंडी है इसकी, तो वहाँ भी अपन इसको सेल कर सकते हैं मंडी में भी ले जाके। वैसे अगर अपन ऑनलाइन डालते हैं तो जैसे ट्रेडर हैं वो अपने पास आ जाएंगे, कि संपर्क कर लेंगे कि आपके पास माल तैयार है, तो वो अपने यहाँ से ले जाते हैं माल। ऑनलाइन अपन ट्रेड डाल देंगे तो मतलब ऑनलाइन ऑर्डर भी अपने पास में आ जाएगा। मंडी में अगर डायरेक्ट अपन जाके मंडी भाव से बेचना चाहें तो वहाँ पे तो रिटेल में भी बेच सकते हैं वो कुछ रिटेल में छोटी मोटी में जो है ना वो कुछ ठीक नहीं होता है उसमें। जैसे अगर 2 मुर्गी बेची 5 मुर्गी बेची तो उसमें कोई मतलब नहीं। ठीक है। अगर इकट्ठा बेचेंगे तो कुछ अच्छा फायदा हो। ठीक है। इसके लिए क्या कोई रजिस्ट्रेशन वगैरह करवाना होता है गवर्नमेंट से या क्या है? नहीं नहीं, गवर्नमेंट से भी इसका कुछ नहीं, गवर्नमेंट से इसका कोई रजिस्ट्रेशन वगैरह नहीं करवाना होता। ठीक है। और इसके अंदर गवर्नमेंट से किस तरह से अनुदान अपने को गवर्नमेंट क्या सहायता दे सकती है, क्या है सहायता दे रही है गवर्नमेंट? पहले सहायता देती थी, आजकल नहीं। हाँ जी, तो इसके अंदर गवर्नमेंट किस तरह से सहायता ले सकते हैं गवर्नमेंट की? गवर्नमेंट से सहायता पहले इसमें गवर्नमेंट से फ्री सब्सिडी वगैरह थी, लोन भी हुआ करते थे, लेकिन आजकल अभी नहीं हो रहा है। अच्छा, अभी नहीं हो रहा है। ठीक है। तो थैंक यू पप्पू जी, धन्यवाद, आपने इतना बताया। आप बताइए आपको कितना टाइम हो गया ये करते हुए? ये मेरे को समथिंग 6 साल हो गया। 6 साल हो गए। मैं 2012 से। अभी कितने फोन चल रहे हैं आपके? अभी कितने मतलब इस तरह से प्लान लगा रहे हैं? ना जो अभी 15,000 की पोल्ट्री है, 15,000 रुपये की पोल्ट्री है। क्योंकि कितनी पोल्ट्री आपने डाल रखी है? मैं 3 पोल्ट्री फार्म बना 3 पोल्ट्री फार्म आपने डाल रखे हैं 6 साल से। 6 साल पहले आपने कैसे स्टार्ट किया था? कितने पोल्ट्री फार्म से स्टार्ट किया था? 6 साल पहले शुरू से मैंने 3000 बच्चों से चालू किया था। शुरू में आपने 3000 बच्चों से चालू किया था, उसके बाद में बढ़ा के आपने अब तक 15,000 बच्चे अभी चला रहे हैं। अभी आपका 15,000 का टोटल मिला के मतलब प्रॉफिट पहुंचने करके 36 दिन का जो आपने बैच बताया, टोटल प्रॉफिट कितना हो जाता है पूरा खर्चा निकाल के? जैसे 15,000 का है ना, जो मेरे समथिंग एक फार्म जैसे 5,000 रुपये डालते हैं तो उसमें 80-90 हज़ार रुपये छोड़ता है। तो मैंने 3 टुकड़ों में 3 फार्म है तो 3 में डालता हूँ, तो आप ये मान के चलो कि मेरे 2.25-2.5 लाख रुपए के आसपास हो जाता है। 2.25 लाख के आसपास 15,000 के चले जाता है। अच्छा, इसके अंदर कुछ लेबर वगैरह की और जरूरत होती है? मजदूरों वगैरह की? इसमें लेबर की आवश्यकता होती है, लेबर के बिना कुछ नहीं हो सकता है। जैसे मान लो अपन 5,000 का एक स्टार्ट करना चाहे तो 5,000 के अंदर कितनी लेबर की जरूरत है? 5,000 बच्चों में हमें एक मतलब बढ़िया एक्सपर्ट एक लेबर चाहिए। बढ़िया एक्सपर्ट एक लेबर चाहिए। ठीक है। उसको नॉलेज हो कि अपने को ये करना है वो करना है। लेबर कहाँ से लेके आते हैं? एक्सपीरियंस लेबर लेके आते हैं या फिर मतलब लोकल से पकड़ लेबर भी मिलती है और वैसे भी मिलती है। अगर वैसे मिलता है तो अपन उसको कुछ ट्रेन करते हैं कि भैया ये करना है वो करना है, ट्रेन करना होता है। अगर फ्रेशर कोई आ रहा है तो उसको क्या टाइम टू टाइम दवाई देना है कि इस टाइम में ये पिलाना है, इसको ये करना है, इस समय ये सफाई करनी है, उस हिसाब से। अगर इसमें कुछ लापरवाही करेंगे तो बच्चा है ना जो कुछ ग्रोथ नहीं कर पाएगा, मोटिलिटी ज़्यादा होगी, बीमारियाँ आएगी, तो उसमें प्रॉफिट नहीं मिलेगा। ठीक है पप्पू जी, धन्यवाद, आपको मुझे बहुत अच्छा लगा पप्पू जी, थैंक यू। ठीक है दोस्तों, ये थे अपने साथ में पप्पू जी। थैंक यू पप्पू जी, बहुत बहुत आपका धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच। ठीक है दोस्तों, तो ये थे दोस्तों अपने सामने पप्पू जी, जिन्होंने आज के 6 साल पहले 3,000 बच्चों का एक मुर्गी फार्म स्टार्ट किया था, पोल्ट्री फार्म स्टार्ट किया था, और आज इनके पास में 15,000 बच्चों के 3 पोल्ट्री फार्म ये चला रहे हैं, और इनकी 2.5 से 3 लाख रुपए महीने की एक बैच की, जो 36 डेज का 36 दिन का जो बैच होता है उसकी इनकम ये बता रहे हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा, और आप जैसे भी हो गवर्नमेंट से अनुदान के लिए या जैसे भी और चाहिए तो हमारे न्यूज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, और सब्सक्राइब करना ना भूलें। प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। आपको ये वीडियो कैसा लगा? उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपकी ज़िंदगी बदल देगा। सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल को एंड प्रेस कीजिए बेल आइकन को फॉर न्यू अपडेट्स एंड वीडियोज़।